स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube चैनल पल्सर वाले बाबू में। आज के इस वीडियो में आज हम अपनी पल्सर 150 बाइक का फ्रंट का स्पॉकेट चेंज करने वाले हैं, जो कि 14T का है। क्योंकि ये जो स्पॉकेट इस बाइक में लगा हुआ है फ़िलहाल के लिए, तो यह पूरा घिस चुका है और इसके जो ये यहाँ पे 14 ये जो दांते बने हुए हैं, ये तो हल्का हल्का मुड़ गया है, तो इसे कट कट की आवाज़ आती है जब बाइक चलती है। तो आज हम इसे चेंज करने वाले हैं और मैं इसे मार्केट से 150 रुपये का ख़रीद कर लाया हूँ। ये ओरिंग वाला फ्रंट स्पॉकेट है। पल्सर 220 150 न्यू मॉडल में यही सेम ही लगता है, तो मैं इसे 150 रुपये में ख़रीद के लाया हूँ। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे 1000 सब्सक्राइबर जल्दी से पूरे करवा दीजिए। अब मैं इस स्पॉकेट को अपनी इस बाइक में लगाना स्टार्ट करता हूँ, जिससे क्या होगा कि ये जो चैन की नॉइस आ रही है खट खट की, यह बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। अब ये निकल चुका है दोस्तों। अब हम इस कवर को बाहर निकालेंगे। दोस्तों ये थोड़ी सी जाम हो गया था, बिल्कुल मैं एक बार इसको क्लीन कर चुका हूँ। अब मैं आपको इसका कंडीशन दिखा देता हूँ आपको एक बार। ये जो टीथ दिख रहे हैं इसके यहाँ पे, ये देखिए कि अगर आप गौर से देखेंगे ये हल्का ऊपर को उठे हुए हैं, मतलब कि ये मुड़ चुका है। इसी कारण से यह कट कट की आवाज़ आ रही थी। और ये न्यू वाले को देख लीजिए, ये न्यू वाले की कंडीशन क्या है और पुराने वाले की कंडीशन क्या है, ये देख लीजिए। तो अब हम इसे चेंज करने वाले हैं। यह स्पॉकेट चेंज करने के बाद ये जो चैन से कट कट की आवाज़ आती थी, ये बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। ये दोनों बोल्ट नट खुल चुके हैं इसके। अब मैं इसे घुमा के, थोड़ी सी ऐसे घुमा के और इस लॉक को बाहर निकाल लूँगा। थोड़ी सी दोस्तों ये घुमाना पड़ता है इसको लॉक बाहर निकालने के लिए। अंदर चिपका हुआ था, ये निकल चुका है। और अब हम इसे बाहर निकालेंगे सीधा। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी कंडीशन देखिए। ये पुराने वाले को देखिए कैसा हो गया है और न्यू वाले देखिए कितना ज़्यादा फ़र्क है। टीथ कितना ज़्यादा इसके मुड़ चुके हैं, मतलब कि ये बहुत ज़्यादा घिस चुका है। अब हम इसकी जगह पे नया इंस्टॉल करने वाले हैं। ये 14T है, यहाँ पे दिख रहा है, और यह भी 14T है। यहाँ पे 14 लिखा है। ये यहाँ पे आप गौर दिखाइए, यहाँ पे 14 लिखा है, ये वाला भी 14T है। दोस्तों स्पॉकेट चेंज करने से पहले आपको यह चेन लॉक खोल देना है, ताकि ये चेन अलग हो जाए। तो दोस्तों मैं इस पॉकेट को लगाता हूँ। नया वाला स्पॉकेट है ये चैन में फंसा कर इसे इन खांचों में डाल देना है। इसे डाल देने के बाद ये लॉक, सबसे पहले लॉक ऐसे डालेंगे। डालने के बाद लॉक को सीधा ऐसे घुमा देना है। तो घुमाने के बाद ये इस पोजीशन पे आ जाएगा। अब हम दोनों नट्स को टाइट कर दूंगा, फिर मैं आपको सुनाऊंगा कि इसकी चैन की नॉइज़ कम हो जाएगी। दोस्तों अब ये टाइट हो चुका है। अब हम इसे पीछे साइड से इसका चैन लॉक खोले, और अब हम इस चैन लॉक को फिर से उसी जगह पे लगा देंगे। दोस्तों मेरा ये स्पॉकेट लग चुका है। अब मैं इस कवर को बाहर कर दूंगा, बाहर वाले कवर को लगा दूंगा सीधे इसमें, और फिर इसके स्क्रू टाइट कर दूंगा। ये टाइट हो गया।
और हमारा फ्रंट स्पॉकेट चेंज हो चुका है। दोस्तों मेरे इस बाइक में स्पॉकेट लग चुका है। अब जो इस चैन से खट खट की आवाज़ आती थी गाड़ी चलने पर, अब वो आना बंद हो गई है। मैं एक बार बाइक स्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ। भैया स्टार्ट करो गाड़ी और एक्सीलेटर देना एक बार। खट खट की आवाज़ बंद हो चुकी है। 5 नंबर में डाल दो। अब आप देखिए कि इससे खट खट की किसी प्रकार की खट खट की आवाज़ नहीं आ रही है। यह सिर्फ चैन पुराना होने के कारण थोड़ी सी जो गोटियां हैं चैन में उसकी आवाज़ आ रही है, और वह प्रॉब्लम मेरी ख़त्म हो चुकी है खट खट की वाली। तो आप भी स्पॉकेट चेंज करें, और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और आपको बताना है कि मैं अगली वीडियो किस पे बनाऊँ। मैं जल्द ही वीडियो लाऊँगा। धन्यवाद।